Assalamu alaikum, good morning, good evening. I hope everybody is doing good, and it's been a couple of days, I think many days since I've bought a new video. So enjoy. उधर नहीं जाओ बेटा, बिजली हो रही है. देखो बिजली चमक रही है. इधर आ जाओ, शाबाश. ज़्यादा ठंड लग जाएगी, अच्छा नमोनिया भी हो सकता है. बिजली कैसे चमक रही है. बेटा उतर नहीं जाओ, बिजली कितनी जोरदार चमक रही है. सामान हटो, बिजली गिर भी सकती है. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. बेटे इसमें चीज लग भी सकती है, पता है. क्या है ये, देखो लिफाफे उड़ उड़ के जा रहे हैं. बारिश की बता क्या हो रहा है. वो कोई खिड़की तो नहीं खुली हुई. नहीं, खिड़की नहीं खुली हुई, ऊपर से हो. ये बंद है, ये बंद.